إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین اس سے پہلے درس میں آپ کے سامنے جنائز سے متعلق جو بدعات ہیں جن کا ذکر شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے اس کے بارے میں بات آئی تھی آپ کے سامنے جو ہے آج کے درس میں انشاءاللہ تعزیت کے تعلق سے بات رکھی جائے گی تعزیت کے کیا احکام ہیں شریعت کے اندر اور اس سلسلے میں لوگوں سے کیا غلطیاں ہو جاتی ہیں اس کا تذکرہ آج کے درس میں کیا جائے گا تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ تعزیت کہتے کسے ہیں تعزیت کہتے کسے ہیں عربی زبان کا یہ لفظ ہے اردو میں اگر ہم اس کا معنی کرنا چاہیں تو اس کے معنی اردو میں ہوں گے دلاسا دینا تسلی دینا کسی شخص کے کسی قریبی کا ملنے والے کا انتقال ہو گیا ہے تو اس کی وجہ سے اس کو جو تکلیف ہے جو پریشانی ہے اس تکلیف پر اسے تسلی دی جائے کچھ ایسے جملے کہے جائیں اس سے سینٹنس کہے جائیں جس سے اسے تسلی ہو جائے اور اس کا غم کا جو بوجھ ہے وہ ہلکا ہو جائے جو پریشانی ہے وہ ہلکی ہو جائے اسی کا نام ہے تعزیت اسی کو تعزیت کہتے ہیں عربی زبان میں لفظ اس کے لیے استعمال کرتے ہیں التعزیت تو عربی زبان میں کہتے ہیں تو تعزیت تسلی دینا یہ شریعت کے اندر مشروع ہے احادیث اگر نہ بھی ہوتی تب بھی یہ کہا جاتا کہ ایک بھائی کا دوسرے بھائی پر جو حق ہے اس میں سے ایک حق تو یقیناً یہ بھی ہوگا کہ اس کے دکھ اور درد میں شریک ہو غم کا موقع ہے تو جائے اس کے پاس اسے تسلی دے یہ خود انسانی اخوت اور انسانی برادری یا کہیے اسلامی اخوت ایمانی اخوت ایمانی جو برادری ہے اسلامی برادری ہے اس کے تئیں بھی یہ حق بنتا ہے کہ آدمی جا کر کے اپنے بھائی کی اس پریشانی میں یا اپنی بہن کی اس پریشانی میں اس کے لیے تسلی کے دو بول ہی بول دے جس سے اس کو تسلی ہو جائے اس کی پریشانی کم ہو جائے اسی کو تعزیت کہتے ہیں اگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سامنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے اس کے اوپر فضل ہے بہت ہی مضبوط ایمان کا تقوی اور ورع کے بہت ہی اونچے مقام پر ہے وہ اور غم جو لاحق ہے اس پر صبر کیے ہوئے ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا پہلے ہی سے وہ صبر کیے ہوئے تو ایسے موقع پر آپ نہیں دیکھیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس صحابی یا صحابیہ کے لیے تعزیت کی کوئی بات کہی ہو ایسا آپ نہیں دیکھیں گے اس سے پہلے میں نے ایک مثال پیش کی تھی آپ کے سامنے کہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کے بچے کا جو انتقال ہو گیا تھا اور کتنا انہوں نے صبر کیا تھا اس کے وقت یعنی یہاں تک کہ اپنے شوہر کو فوراً نہیں بتایا تھا وہ ساری چیزیں گھر میں کھانا بھی بنائی سب کچھ کیا انہوں نے اور کہیں بھی ظاہر نہیں ہوا تو اس پوری لمبی حدیث میں
कहीं भी ये नहीं आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तसल्ली के लिए कोई लफ्ज, उनको दुआ जरूर दी है। उस मौके पर अबू तलहा रदी अल्लाह ताला अन्हो को दुआ जरूर दी थी कि जो तुम दोनों रात में मिले हो अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारे इस मिलाप में बरकत देगा, दुआ जरूर दी जो है। लेकिन सब्र की या ताज़िया तसल्ली के कुछ बोल उसमें आपको नहीं मिलेंगे, क्योंकि ऑलरेडी पहले से वो आदमी सब्र पर है। तो जिनके घर में किसी का इंतकाल हुआ हो और हम देख रहे हैं कि वो शख्स अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम से पहले ही से वो सब्र किए हुए है और कोई ऐसी चीज़ उसके ऊपर नज़र नहीं आ रही है कि आदमी बहुत परेशान हो उस सिलसिले में, तो वहाँ ताज़ियत का कोई मसला भी नहीं है। ताज़ियत क्या है? ये तसल्ली के लिए कुछ बातें कही जाती है, आदमी की परेशानी को कम करने के लिए, उसके एहसास को, परेशानी के एहसास को कम करने के लिए, गम की तकलीफ को कुछ कम करने के लिए, हल्का करने के लिए ये चंद बोल बोले जाते हैं उसके सामने। इसीलिए ये भी है कि ताज़ियत के लिए कोई ख़ास अल्फाज भी नहीं है, यानी ऐसा भी नहीं है कि यही लफ्ज़ कहना है उसे जाकर के। आप अपनी ज़बान में जो भी बेहतर समझते हैं कि इसमें बेहतर अंदाज की तसल्ली हो जाएगी सामने वाले को और उसको सब्र आ जाएगा अगर हम उसको इस बात को याद दिलाएंगे, तो वो अल्फाज आप कह सकते हैं, वो बातें वहाँ पर कह सकते हैं। ताज़ियत के लिए कोई ख़ास लफ्ज़ नहीं है। बाज़ अहादीस में बाज़ अल्फाज आए हुए हैं, वो आप जो है हिसनुल मुस्लिम जो किताब है या और दूसरी किताबें जो अस्कार की हैं उसमें कुछ इस तरह की चीज़ें आप पढ़ लेंगे, लेकिन ये बाज़ अहादीस में आए हुए अल्फाज हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर अदा किए हैं, उस मुनासबत से अदा किए हैं। लेकिन सारी मजलिसों में चूँकि वही लफ्ज़ नहीं आया हुआ है इसलिए वो शरई हुक्म नहीं बनता। ये फिक्री लिहाज से इसको जो है समझिए, अगर कभी ऐसा होता है कि सारी रिवायतों में अगर यही आता है कि जब भी सहाबा में से किसी का इंतकाल हुआ हो या सहाबा में किसी घर में मैत हुई हो तो आप गए हों और वही अल्फाज आपने उनसे कहे हों तो फिर वही अल्फाज मुतायन हो जाते हैं, वो तो अरबी जबान आपकी थी तो आपने अरबी जबान में तसल्ली के लिए मुख्तलिफ अल्फाज मुख्तलिफ सहाबा से कहे, मुख्तलिफ मौके पर कहें, एक ही लफ्ज़ मुतायन नहीं है उसके लिए, कोई सेंटेंस मुतायन नहीं, कोई जुमला मुतायन नहीं है। तो ऐसे मौके पर फिक्री लिहाज से यही बात कही जाती है कि सामने वाले की तसल्ली के लिए जो भी मुनासिब अल्फाज हैं जिसमें कोई शिरकिया चीज़ नहीं होनी चाहिए, कोई गलत चीज़ नहीं होनी चाहिए, उसकी तसल्ली के लिए जो भी मुनासिब अल्फाज हैं उन मुनासिब अल्फाज में उसकी तसल्ली की जा सकती है। इसीलिए इसका दिन भी मुतय्यन नहीं है, ताज़ियत के अहकाम ज़हन में रखेंगे आप, इसका दिन मुतय्यन नहीं, यानी ऐसा नहीं है कि जिस दिन इंतकाल हुआ हो उसी दिन कहा जाए। इंतकाल से पहले भी अगर बीमारी बहुत सख्त है और उस घर के लोगों को परेशानी है बीमार की वजह से तो वफात से पहले भी तसल्ली के अल्फाज उनके घर वालों को कहे जा सकते हैं, जब हम देख रहे हैं कि घर वाले उनकी बीमारी को लेकर के बहुत परेशान हैं। तो तसल्ली के जो अल्फाज हैं बाज जो है अहादीस में तो वफात से पहले के भी और बाज़ अहादीस में वफात के बाद हैं, और ख़ास तरीके से ये उन्हीं सहाबा और सहाबियात के बारे में आए हुए अल्फाज जिनके बारे में हदीसों में ये आया है कि उनकी वफात पर वो बहुत परेशान थे। कभी जो लोग जिंदा हैं उनका ताल्लुक मरने वाले से बहुत गहरा होता है, इतना गहरा होता है कि वो उनकी वफात पर बहुत परेशान होता है, तो उस परेशानी में आप देखेंगे कि खास तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तसल्ली के अल्फाज हैं। चंद मिसालें हम आपको पेश करेंगे इसकी अहादीस की रोशनी में, लेकिन पहले हम आपको अहकाम बता रहे हैं कि ये तसल्ली देना भी उसके लिए कोई ख़ास नहीं है कि पहले दिन, दूसरे दिन और तीसरे दिन ही दे सकते हैं, उसके बाद नहीं दे सकते, ऐसा कोई मामला नहीं है।
बाद में भी अगर हम देखते हैं कि सामने वाला, हमारी मुलाकात कभी बाद में हुई तब भी हम उस मौके पर जो है हम उसे तसल्ली के दो बोल बोल सकते हैं। उसके लिए कोई दिन मुतय्यन नहीं है। जब भी हमारी मुलाकात हुई तो हम देख रहे हैं कि अभी भी आदमी परेशान है उनको लेकर के, तो तसल्ली के दो बोल बोल सकते हैं उनके सामने। इसी का नाम ताज़ियत है और इसी को ताज़ियत कहते हैं। जो है ये बात थी उसके अहकाम के ताल्लुक से। अब मैं आपको जो है एक दो हदीसें सुनाता हूँ इसके ताल्लुक से। एक हदीस तो जो पहली हदीस है वो कुर्रा मुज़नी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये रावी हैं उसके, और ये हदीस सुनन नसाई की है और सही इब्ने हिब्बान की है, मुस्तदरक हाकिम की है, मुस्नद अहमद की है, और इमाम हाकिम ने उसको कहा है कि इसकी सनद सही है। इमाम ज़हबी ने भी उनकी मुआफ़क़त की है, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी उनकी मुआफ़क़त की है, यानी वो भी उसको सही मानते हैं। तो ये हदीस जो है कुर्रा मुज़नी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उसके रावी हैं। ये पूरी हदीस मैं पेश कर रहा हूँ आपके सामने, क्योंकि हदीस में कई चीज़ें हैं जो हमारे लिए इबरत और नसीहत की बात बन सकती है, उसमें जो हमारे लिए हमारी ज़िंदगी के लिए वो चीज़ मुफीद हो सकती है। वो कहते हैं कुर्रा मुज़नी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैठते थे तो आपके साथ आपके सहाबा में से भी चंद लोग बैठ जाते थे। आप देखते होंगे बाज़ मशायख के ताल्लुक से भी इस तरह की चीज़ें रही हैं, और यहाँ हिंदुस्तान में भी आप देखते होंगे कि बाज़ लोग जब बैठते हैं तो उनके साथ कुछ और लोग बैठ देखते हैं कि अब ये बैठे हुए हैं तो चलो बैठ करके कुछ सवाल ही कर लेंगे, कुछ फ़ायदा ही उठा लेंगे, तो उनके साथ बैठ जाते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी आपके सहाबा में से बाज़ लोग बैठ जाते थे, सहाबा में से बाज़ लोग बैठ जाते थे। तो जो लोग बैठते थे उसमें से एक आदमी, एक सहाबी, उन अपने बच्चे से उनका बहुत लगाव था, बच्चे से बहुत लगाव था उनका, जो इतना लगाव था कि वो सहाबी बयान कर रहे हैं कि बच्चा पीछे आता तो बच्चे जो है खेल उनके साथ खेलता तो बच्चे को जो है बुला करके आगे अपने सामने जो है उसको बैठा लेते थे, और बच्चे से बड़ा लगाव था उसका। होता है बाज़ लोगों को अपने बच्चों से बहुत लगाव होता है, बाज़ लोगों के बच्चों को अपने बाप से बहुत लगाव होता है। हिंदुस्तान में कहते हैं इसको उर्दू में कि बाप का बेटा है या माँ का बेटा है, यानी बाज़ बच्चे अपने बाप से बहुत अटैच होते हैं, जैसे कहते हैं तो कहते हैं ये बाप का बेटा है। अगर बाज़ बच्चे अपनी माँ से ज़्यादा करीब होते हैं बाप के मुकाबले में तो कहते हैं माँ का बेटा है। तो यूँ समझ लीजिए कि हमारी यहाँ उर्दू के लिहाज से ये कह सकते हैं कि वो अपने बाप का, सारे बेटे अपने बाप के ही होते हैं लेकिन वो जो है अपने बाप का बेटा था यहाँ की ज़बान के लिहाज से, यानी बाप से बड़ा लगाव था उसको, बच्चे को बाप से बहुत लगाव था। यानी बाज़ लोगों को मैंने देखा भी है अपने साथियों में से कि उनको अपने बच्चों से इतना लगाव, और बच्चा इतना अटैच है कि बाप के बगैर रह नहीं सकता, जो ये मसला रहता है बाज़ लोगों के साथ। तो यही मसला उस सहाबी के, उस बच्चे के साथ भी था। तो उनको भी बड़ी मोहब्बत थी अपने बच्चे से और बच्चा भी उनके साथ बहुत अटैच था, बहुत जुड़ा हुआ था जो है ये। उसके बाद ये सहाबी चंद दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर नहीं हो पाए, यानी उस मजलिस में जिसमें आप बैठते थे और आपके सहाबा बैठ जाते थे उसमें वो हाजिर नहीं हुए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत ये थी कि जो लोग आते थे मजलिसों में अगर उसमें से कोई गायब हो जाए तो पूछते थे, सवाल करते थे। मस्जिद में जमात में कोई नहीं आया सहाबी तो उनके बारे में पूछते थे, मजलिसों में इल्म की मजलिसों में कोई नहीं आए तो उनके बारे में भी पूछते थे, आपकी आदत थी। ये चीज़ें हैं, मैं कह रहा था कि मैं पूरी हदीस बयान कर रहा हूँ ताकि वो चीज़ें भी, यानी इसमें जो दूसरे फ़वाद हैं वो भी हमारे सामने हों। आज हम लोग ये चीज़ जो है हम लोगों के यहाँ कम हो गई है थोड़ी, क्योंकि हमारा आपसी ताल्लुक जो भाईचारा है उतना नहीं रहा जितना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था, कि हम एक दूसरे के बारे में अभी पूछ नहीं पाते हैं, उतना नहीं, इतना लगाव नहीं होता है कि अगर जो है एक साथी बराबर अगर दर्स में आते रहे और बाद में अगर जो है कभी नज़र नहीं आए तो मुझसे भी ये चीज़ होती है, मैं अपने बारे में भी ये बात कह रहा हूँ और दूसरों का भी ये मामला होता है कि हम एक दूसरे के बारे में पूछ नहीं पाते, वो सवाल नहीं कर पाते हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। हालाँकि होना
चाहिए ये, और जो बराबर आते हैं दुरुस्त में, कुछ लोग होते हैं कि कभी आ गए तो बात दूसरी है, लेकिन जो लोग मुस्तकिल आते हैं, और हम भी जानते हैं कि ये लोग दुरुस्त में मुस्तकिल आते हैं, अगर वो कभी नज़र नहीं आए, एक हफ्ता नज़र नहीं आए तो हो सकता है किसी काम से वो चले गए रहे, दो हफ्ते तीन हफ्ते हो गए, तो पूछना चाहिए, मालूम करना चाहिए। ये हमारी भी जिम्मेदारी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ये नमूना मौजूद है, हमें उस नमूने को इख्तियार करना चाहिए, यानी इतना भाईचारा हमारे अंदर होना चाहिए, एक दूसरे के बारे में पूछें, मालूम करें, सवाल करें। जो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया कि क्यों ये नज़र नहीं आ रहे हैं, तो लोगों ने ये बताया कि उनका वो बेटा जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी देखा था कि उनको बहुत लगाव था, और आपने कुछ बातें भी उनसे कही थी इसके बारे में, और आप भी जानते थे कि बच्चे से उनको बहुत लगाव था, तो लोगों ने कहा कि वो बच्चा जो उनके साथ बहुत अटैच था, बहुत लगाव था उस बच्चे से, उस बच्चे का इंतकाल हो गया है, इसीलिए वो बहुत गमगीन है, उस पर जो है बच्चे की वफात पर इतना दुख है उनको कि वो कहीं जा नहीं रहे हैं, ये परेशानी उनको है, कहीं भी जाने, तो ये होता है बात लोगों के साथ, बहुत तकलीफ होती है ऐसे मौके पर जब कोई इतना करीबी बिछड़ जाता है जिससे बहुत गहरा ताल्लुक रहा हो, तो ऐसा होता है, वही मैंने आपसे कहा, तो इसमें ये दुख और ये तकलीफ आदमी को कभी कई दिनों तक रहती है, कभी महीनों तक रहती है। एक होता है सोग मनाना, तो वो तीन दिन से ज्यादा जायज नहीं, एक अलग मसला है वो, और एक मसला क्या है, वो तकलीफ, वो गम, वो एहसास जो है ज्यादा भी हो सकता है, जो ज्यादा लंबी मुद्दत तक भी ये एहसास हो सकता है, इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि ताज़ियत के लिए तीन दिन के अंदर होना कोई जरूरी नहीं है, ये बाद में भी अगर कभी हम देखें ऐसा कि मामला है तो ताज़ियत के लिए, तसल्ली के लिए दो बोल बाद में भी बोल सकते हैं, जायज़ है, कोई हर्ज नहीं है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो आपने उसकी ताज़ियत की, तसल्ली दी उसको, तो वहाँ आपके अल्फाज क्या रहे वो मैं आपको अल्फाज सुनाता हूँ। उन्होंने आपने उनसे ये कहा कि क्या तुम्हारे लिए ये बेहतर होता कि ये बच्चा और लंबी उम्र पाता और तुम अपनी उम्र में दुनिया की इस जिंदगी में उससे कुछ फायदा उठा लेते, जैसे हिंदुस्तान में कहते हैं कि लोग बच्चे को अपने बुढ़ापे की लाठी समझ करके पालते हैं जो, और समझते हैं कि बच्चा हमारा ये बुढ़ापे की लाठी है हमारे लिए जो, हालांकि अभी ऐसा कुछ नहीं है, ये वो पहले अगर रहा होगा तो रहा होगा, लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं, कभी ऐसा सोच के मत कीजिए, ये सोच भी गलत है, असल ये सोच नहीं रखनी चाहिए, बच्चा बाद में हमारे काम आएगा, एक अलग बात, लेकिन हमारा तवक्कुल किसके ऊपर है, अल्लाह ताला पर, बच्चे के ऊपर क्या है जो है कि बच्चा ही हमारी देखभाल करेगा तो हमारी देखभाल होगी, नहीं, अल्लाह ताला मालिक है, वो हमारे लिए कोई ना कोई इंतजाम कर देगा उसके लिए, वो सोच होनी चाहिए, ये जो हिंदुस्तानी सोच है वो सोच नहीं रखनी चाहिए, वरना हिंदुस्तानी सोच में तो ये भी है कि लोग ये भी कहते हैं यहाँ पर कि वालिदैन अपने अगर 10 बच्चे हैं तो 10 बच्चों को भी पाल लेते हैं, एक माँ 10 बच्चे को देख लेती है लेकिन 10 बच्चे एक माँ को नहीं देख पाते, यहाँ तो ये भी मामला है, 10 बच्चे वालिदैन को नहीं देख पाते हैं लेकिन वालिदैन अपने 10 बच्चों को देख की देखभाल कर लेते हैं, तो ये चीजें होती हैं, तो बहुत ज्यादा हमें ये सब नहीं सोचना चाहिए कि बच्चे ही हमारी देखभाल करेंगे, अल्लाह ताला उस पर तवक्कुल है, वो जो है कोई ना कोई इंतजाम करेगा, उसने जिंदगी दी है तो हमारे लिए जिंदगी की जो जरूरियात है वही उनको पूरे करने के लिए इंतजाम करेगा, हो सकता है हमारी औलाद ही है उसके लिए सबब बने, हमारी औलाद ही उसके लिए खड़ी हो जाए, वो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें, वो इंतजाम करेगा जो बेहतर है, बजाय इसके कि बहुत ज्यादा उसमें तवक्कुल करें। उसमें होता यह है कि अगर कभी औलाद नाफरमान निकल गई तो हाँ तकलीफ ज्यादा होती है, क्योंकि पहले से हमने वो सोच रखा था कि ये औलाद काम आएगी, और जब औलाद काम नहीं आई तो तकलीफ ज्यादा होती है, बड़ा एहसास होता है उस मौके पर, तो ये एहसास ज्यादा नहीं होगा अगर हम पहले से ही बहुत ज्यादा उसके बारे में नहीं सोचे हैं जो। तो मैं ये आपको बता रहा था कि ये हिंदुस्तानी
अंदाज होता है कि आदमी ये समझता है कि बच्चा रहेगा, जिंदा रहेगा तो बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाएंगे हम, तो बच्चा हमारा साथ देगा, बच्चा हमारी देखभाल करेगा। ये हिंदुस्तानी सोच होती है, ऐसा कुछ नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला उसके लिए इंतजाम करेगा। जिसने हमें माँ के पेट में रखा है, पैदा होने के बाद हमारी सारी जरूरियात पूरी की है, बुढ़ापे में भी हमारी जरूरियात का मालिक वही है, वो हमारा ईमान रहना चाहिए पहले जो है। तो मैं आपसे ये कह रहा था कि ये आपने कहा उससे तसल्ली देते हुए कि ये बताओ कि तुम्हारा बच्चा दुनिया में तुम्हें कुछ फायदा पहुंचा देता, ये तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर था, या ये कि आखिरत में वो तुमसे पहले बढ़ करके तुम्हारे लिए जन्नत का दरवाजा खोल दे, ये ज्यादा बेहतर है। उसी मौके पर आपने ये बात कही थी कि बच्चा आगे बढ़ करके तुम्हारे लिए जन्नत का दरवाजा खोल दे, ये तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है। तो कहा उन्होंने यकीनन बेहतर क्या है, ये बच्चा हमारे लिए जन्नत का दरवाजा खोल दे, जन्नत का दरवाजा खोल दे आगे बढ़ करके, और हमारे लिए जन्नत में दाखिले का सबब बन जाए। कभी ये मत सोचिएगा कि बच्चे ही दरवाजा खोलेंगे और जो है लोग जाएंगे, वैसा कुछ नहीं है मसला। हदीस का मकसद भी ये नहीं है, हदीस का मकसद सिर्फ ये है कि ये बच्चा जिससे बाप इतना ज्यादा जुड़ा हुआ था, उसकी वफात पर जो सब्र, ऐसे मौके पर सब्र का इम्तिहान ज्यादा होता है, सब्र करें उसका जो अज्र है। ये बच्चा जो पहले इंतकाल कर गया है बचपन में गुनाह की उम्र से पहले, तो कई अहादीस में ये बात आई हुई है कि ये अपने वालिदैन के लिए मगफिरत का सबब बनेंगे, जन्नत में दाखिले का सबब बनेंगे। ये बच्चा आपकी जो है जन्नत का सबब बन जाएगा, ये आप बेहतर समझते हैं। तो यकीनन कोई ये तसल्ली देने का अंदाज है, कोई भी क्या कहेगा, यकीनन यही बेहतर है कि बच्चा हमारे लिए जन्नत में दाखिले का सबब बन जाए, यही बेहतर है। जो हमारे एक उस्ताद मैं जानता हूं उनके बारे में कि उनकी शुरू में कई औलाद एक के बाद एक पैदा होने के बाद बचपन में ही इंतकाल कर जाती थी, लेकिन मैंने बहुत सब्र वाला देखा उनको, कभी भी उनकी आंख में आंसू नहीं, बहुत सब्र वाला देखा। बाद में अभी जो बच्चे देने वाला तो अल्लाह ताला है, बाद में भी बच्चे पैदा हो, बच्चे बाद में भी पैदा होते रहे, बाद की औलाद फिर बाकी रही, जिंदा रही, लेकिन वो शुरू में कई बच्चों के साथ ऐसा हुआ कि जो है पैदा होने के बाद कुछ तो जो है चंद महीने, कुछ चंद साल इस तरह से जो है वो फिर वफात पा जाते थे, लेकिन बड़ा सब्र देखा मैंने उनके अंदर। तो ये चीज है, अगर बच्चा पहले बचपन में इंतकाल कर गया है और उस पर सब्र किया है वालिदैन ने, बाप भी और माँ भी सब्र किया है, तो ये बच्चा उनके जन्नत में दाखिले का सबब बन जाएगा। जो आपने तसल्ली दिया इसके ऊपर, अब इस तसल्ली में सामने वाला राजी होगा या नहीं होगा, राजी होगा। तो तसल्ली के ये अल्फाज कहते हैं, इस तरह के अल्फाज में तसल्ली दीजिए, ताजियत कीजिए, जिससे उनके ईमान को भी तकवियत मिलती है और उस ईमान की तकवियत के साथ सब्र आ जाता है। तो इस तरह के अल्फाज में उनको तसल्ली दी जानी चाहिए। सलफ में से एक के बारे में इससे पहले मैंने कभी पढ़ा था, आपके सामने भी मुझे वो बहुत पसंद आया था, तसल्ली के वो अल्फाज जो है। एक शख्स के बच्चे के इंतकाल पर यही हुआ कि वो बहुत परेशान थे। मैंने आपसे कहा कि जब बाप या माँ दोनों में से कोई भी बहुत ज्यादा अटैच होते हैं बच्चे के साथ, तो यकीनन बच्चे की वफात पर तकलीफ बहुत ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा होती है तकलीफ, बहुत परेशानी होती है, और सब्र इतना आसान नहीं होता है। और यानी सब्र कीजिए ये कहना बहुत आसान होता है, लेकिन सब्र करना उतना आसान नहीं होता। याद रखिए, जब बहुत अटैच हो तो बहुत आसान नहीं है सब्र करना। ये जैसे डॉक्टर के लिए ये कहना बहुत आसान होता है कि जरा टेंशन फ्री रहिए, आपकी बीमारी टेंशन की वजह से है, डॉक्टर का जितना कहना आसान है, सामने वाले का टेंशन फ्री होना उतना आसान नहीं होता। ये आप जानते हैं, जो अगर कभी कुछ मामला हुआ हो तो आप जो है मेरी इस बात की तस्दीक करेंगे।
डॉक्टर जरूर कहता है ये कि आपकी ये बीमारी इसलिए होती है कि आपको बहुत टेंशन होती है, लेकिन अब वो जिंदगी का एक हिस्सा है उसके, और जब देखता है कोई चीज तो टेंशन हो ही जाती है उसमें। तो ये कहना जितना आसान है, टेंशन फ्री होना उतना आसान नहीं है। हत्ता कि वो डॉक्टर को भी कभी हुआ तो शायद वो भी उतना आसानी से टेंशन फ्री नहीं होगा। मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, एक डॉक्टर के पास एक साहब जो है गए, उनको जुकाम था, उसके इलाज के लिए गए तो देखे कि डॉक्टर साहब को भी जुकाम है, तो वापस चले गए। कहा कि जब ये अपने जुकाम का इलाज नहीं कर पाए तो मेरे जुकाम का इलाज क्या करेंगे। जो तो ये चीजें कभी कभी होती हैं, कब मामलात होते हैं, ये मैंने बीच में आपको जिक्र कर दिया। ऐसे ही है कि कहना बास चीजें बहुत आसान है, तो ऐसे बास मर्तबा तकलीफ इंसान को बहुत होती है, गम बहुत शदीद किस्म का होता है, और ऐसे मौके पर तसल्ली के अल्फाज उसी अंदाज से कहने होते हैं और उसका असर होता है उसी लिहाज से जो है। तो सलफ में से मैंने एक साहब के बारे में ये बात पढ़ी थी एक किताब में पहले, कि एक शख्स के इंतकाल पर, बच्चे का इंतकाल, बहुत तकलीफ थी उसके बाप को, बहुत तकलीफ थी, बहुत परेशान थे वो जो है। लोग तसल्लियां भी देते थे लेकिन वो सब्र नहीं आता था उनको, बहुत वाकई जो है बहुत जो है परेशानी थी उनको जो है। तो ये गए तसल्ली देने, ताजियत के लिए गए, तो उन्होंने उसके लिए अल्फाज क्या इस्तेमाल किए वो आपके सामने बयान करता हूँ। उन्होंने एक मिसाल दी, कहा कि आप थोड़ी देर के लिए फर्ज कर लो कि आपको भी और आपके बच्चे को भी जेल में डाल दिया गया, आपको भी और आपके बच्चे को जेल में डाल दिया गया है, कैदखाने में, जेल में जो है डाल दिया गया। उसके बाद आप भी हैं, बच्चा भी है, दोनों साथ में जेल में हो, और बच्चे की रिहाई का, जेल से आजादी का आर्डर आ गया कि बच्चे को आजाद किया जा रहा है, आप खुश हो गए या गमगीन हो गए, क्या करेंगे आदमी? बच्चा चलो कम से कम आजाद हो रहा है, बच्चा बाहर निकल रहा है जेल से, तो यकीनन आदमी खुश होगा। अगर चिक्के अभी मेरी रिहाई नहीं हुई है, बच्चे की हो गई है, कोई बात नहीं है, चलो बच्चा, बच्चे को रिहाई मिल गई है, खुशी का एहसास जो है उसमें, तो कहा यकीनन खुश होगा मैं। कहा कि दुनिया भी मोमिन के लिए एक कैद खाना है, एक जेल है, इस जेल से आपके बच्चे को आपसे पहले रिहाई मिल गई, आजादी मिल गई है, आपको बाद में मिल गई। अपने बच्चे की आजादी पर आपको क्या होना चाहिए? खुश होना चाहिए। जिस बच्चे से आपको मोहब्बत ज्यादा है, वो बच्चा अगर बड़ा होकर के नाफरमान निकल जाता तो क्या होता? अब वो जन्नत में जाएगा नहीं जाएगा वो अलग मसला हो जाता, ये आप जानते हैं जो है कैसी नाफरमानी होती, क्या होता जो। अगर वो जन्नत में नहीं आ गया तो फिर जन्नत में तो उसका साथ नहीं मिलेगा आपको, और बचपन में इंतकाल कर गया है तो एक मोमिन का जो बच्चा है वो जन्नत में जाए, जन्नत में उसके दाखिले का सबब भी बनेगा और आपकी जन्नत में उससे मुलाकात होगी। ये समझाया तो उसको, उसमें लिखा हुआ है ये उस वाक़े में, कि उसको तसल्ली, वाकई ये सुनकर के तसल्ली हो गई कि हाँ वाकई मैंने कभी इस पहलू से नहीं सोचा कि चलो बच्चा पहले ही दुनिया से चला गया, अभी गुनाह की उम्र को भी नहीं पहुंचा था। दुनिया क्या एक जेल है, एक कैदखाना है मोमिन के लिए, और उसको इस कैदखाने से रिहाई मिल गई, ये तो अच्छी बात है, अच्छा है मामला। जो ये कहने के अंदाज के ऊपर, बात वही है, कहने के अंदाज पर तसल्ली में फर्क पड़ता है। एक बादशाह के बारे में ये बात लोगों ने लिखी है, उसने ख्वाब देखा जो, तो ख्वाब की ताबीर पूछ रहा था, किसी ने ख्वाब की ताबीर ये बताया कि आपके सामने आपके सारे रिश्तेदारों की वफात हो जाएगी, बहुत तकलीफ हुई उसको, ताबीर करने वाले को सजा देने का ऐलान किया कि ये क्या ताबीर कर रहा है ख्वाब की, मेरे रिश्तेदारों की मेरे सामने, यानी वो जिंदा रहेगा और दूसरे लोगों की वफात हो जाएगी। दूसरे से पूछा फिर ताबीर उसके बाद, तो उसने कहा
कि आप अपने रिश्तेदारों में सबसे लंबी उम्र पाएंगे। खुश होकर के उसे इनाम दिया। दोनों में क्या फर्क है? बात एक ही है, बस कहने का अंदाज बदल गया और कुछ भी नहीं। पहले वाले ने भी वही बात कही थी, लेकिन कहने का अंदाज जरा निगेटिव था, बस वही। उसमें वफात की बात कह दी थी और इसमें किसकी बात कह दी? लंबी उम्र की बात कह दी, तो खुश हो गया। आदमी लंबी उम्र पे खुश हो जाता है और मौत की बात सुन करके गमगीन हो जाता है। बस उतना ही फर्क है दोनों में, और कुछ फर्क नहीं है। तो ताज़ियत के लिए मैं आपसे कह रहा था कि ताज़ियत में इस बात का ज्यादा ख्याल करना चाहिए कि अल्फाज ऐसे हों जिससे सामने वाले को तसल्ली हो। उसमें जो बेहतर से बेहतर अल्फाज हो सकते हैं तसल्ली के कहने के लिए, वो कह सकते हैं, अपनी जबान में कह सकते हैं। अरबी के अल्फाज अदा करना कोई ज़रूरी नहीं है कि आप समझें कि अरबी के अल्फाज याद करके हमको वही कहना है, ऐसा कुछ नहीं है। वो कब ज़रूरी होता है? जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही मुतअय्यन किया हो। लेकिन जब आपने उसे मुतय्यन नहीं किया, मुख्तलिफ लोगों के लिए मुख्तलिफ अल्फाज कहे हैं आप, तो जैसे हम अपनी जबान में भी जहाँ जैसा लफ्ज मुनासिब समझते हैं, बस ये है कि इस्लामी लिहाज से वो कहना सही हो। कोई गैर इस्लामी चीज उसके अंदर, गैर शरई चीज नहीं आनी चाहिए। हम तसल्ली के लिए कह सकते हैं। ये तसल्ली के लिए एक हदीस मैंने आपके सामने पेश की। अब दूसरी हदीस पेश करता हूँ जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे अल्फाज कहे हैं। एक दूसरी हदीस अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हुए कहते हैं कि आपने इरशाद फरमाया कि जो आदमी अपने मोमिन भाई की ताज़ियत करता है, तसल्ली के लिए दो बोल बोलता है उसकी मुसीबत में, तो अल्लाह ताला उसे हरे रंग का जो है जोड़ा पहनाएगा क़यामत के दिन, और उसकी वजह से लोग उस पर रश्क करेंगे। यानी उसकी फजीलत की बात है, ताज़ियत के ताल्लुक से फजीलत की बात है। बाज़ रिवायतों में ताज़ियत के ताल्लुक से ये फजीलत भी आई हुई है कि जिसने किसी की ताज़ियत की तो उसके लिए उतना ही अजर होगा जितना उस परेशानी में मुब्तला शख्स के लिए जो सब्र कर रहा है, जितना अजर उसको मिलेगा उतना ताज़ियत करने वाले को भी मिलेगा। लेकिन वो हदीस साबित नहीं है, लेकिन ताज़ियत करना फी नफ्से ही साबित है। ताज़ियत हमने आपसे कहा कि ये ताज़ियत ऐसे शख्स के लिए भी हो सकती है जिसके घर में कोई बीमार है, अगरचे की वफात नहीं हुई है और आदमी परेशान है ये सोच करके कि शायद उसकी वफात। तो इसी सिले में एक हदीस है, उसामा बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हो उसके रावी हैं। वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों में से एक बेटी, उनका बेटा या बेटी ये बीमार था और बहुत जो है आखिरी वक्त, बिल्कुल जो है ऐसा लग रहा था कि आखिरी वक्त करीब है, यानी बहुत सख्त बीमारी थी। तो बाज़ रिवायतों में यह है कि ये आपकी बेटी ज़ैनब थी, ज़ैनब, और बाज़ लोगों ने उनकी जो बेटी का जिक्र किया है तो उमामा का जिक्र किया कि ये उमामा हैं, और बाज़ रिवायतों में उन्हीं के लिए उमैमा का लफ्ज़ भी आया हुआ है, उन्हीं के बारे में बात है। लेकिन बाज़ रिवायतों में शक के साथ है कि बेटा या बेटी, बहरहाल ये ज़्यादा अहम नहीं है इसमें, चाहे बेटा हो चाहे बेटी हो, चाहे उमामा हो या कोई और हो। ज़्यादा अहम बात यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ने जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घर में तलब किया, बुलाया जो है कि बुलाइए जो है, घर में बहरहाल बीमार हैं, बीमार को लेकर के परेशान थी वो जो है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहला भेजा कि जाओ बेटी से कहो सब्र करें, उनसे कहो इन्ना लिल्लाहि मा अखदा वलहु मा आता वलतस्बिर वलतहतसिब। जाकर के जो है उनसे कहो बेटी से कि अल्लाह ही के लिए है जो अल्लाह ने दिया और अल्लाह ही के लिए है जो अल्लाह ने वापस ले लिया। यानी अगर किसी बच्चे की वफात भी हो जाती है तब भी अल्लाह ने दिया था, अल्लाह ताला ने वापस ले लिया,
अगर कोई बच्चा देता भी है तो वही देता है, उसी के लिए है वो। और हमारा काम क्या है, हमारी बच्ची का काम क्या है कि उनको करना चाहिए और इस सब्र पर अल्लाह ताला से अजर की उम्मीद करनी चाहिए। ये नसीहत के बोल बोल करके आपने भेज दिया जो है, तो इसी को कहते हैं ताजियत के अल्फाज। आप जो है हिस्सुल मुस्लिम वगैरह में देखेंगे तो यही अल्फाज आपको मिलेंगे जो है। तो इस तरह के अल्फाज एक मरतबा आपने अपनी बेटी के लिए ये अल्फाज आपने इस्तेमाल किए थे। उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा, जब उनके शौहर अबू सलमा का इंतकाल हुआ था, ये इंतकाल नहीं था, ये सिर्फ क्या है बहुत सख्त बीमार होने की बात थी, तो उस मौके पर आपने ये अल्फाज कहला के भेजे थे, तो आपने वहाँ पर दूसरे अल्फाज में उनकी ताजियत की थी, उनको कुछ अल्फाज भी सिखाए आपने, ऐसे अल्फाज जो हर एक की ताजियत के लिए नहीं कहे जा सकते। यानी अरबी में कभी उसको याद करके हर एक के लिए ताजियत के लिए नहीं कह दीजिएगा उसको जो है, उसमें ऐसे भी अल्फाज हैं जो हर एक की ताजियत के लिए नहीं कहे जा सकते जो है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जो सिखाया था सब्र की तलखीन की, तो उसमें ये भी कहा था कि अल्लाह ताला उनसे बेहतर उनको अता करे जो है। तो उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला नहा कहते हैं वो सुनने के बाद कि चूंकि आपने मुझे ये दुआ सिखाई तो मैंने कह दिया, चूंकि अरबी जानती हैं तो उनको मालूम है आप क्या कह रहे हैं, तो मेरे जहन में ये था कि अबू सलमा से बेहतर शौहर तो हो ही नहीं सकता जो, वो भी बहुत अटैच्ड हैं अपने शौहर के साथ जो है। तो तकलीफ जो बहुत ज्यादा होती है ऐसे मौके पर जब बहुत गहरा ताल्लुक होता है, तो उनको वो भी बहुत परेशान थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तसल्ली दी, ताजियत की, तो ताजियत में ऐसे अल्फाज भी आपने उनको सिखाए जो दुआ के तौर पर थे कि अल्लाह ताला इससे बेहतर जो है अता फरमाए जो है। अब इसको हर किसी को तो नहीं कह सकते, हाँ कह सकते हैं, किसको नहीं कह सकते, हाँ हाँ बच्चे को अगर आप कहोगे जो है अल्लाह ताला उससे बेहतर तुमको अम्मी जो है, तो पहले वो क्या हो जाएगा, गुस्सा करेगा जो उसके ऊपर क्या जो है कह रहे हो जो, क्योंकि हिंदुस्तान में सौतेली माँ का एक बड़ा अजीब सा मसला है जो, एक अलग सा तस्वीर जो है बैठा हुआ है जहनों में जो, अरबों में नहीं है उस तरह का, लेकिन यहाँ वो तस्वीर कुछ अलग अंदाज से बैठा हुआ है, तो वो तो गुस्सा हो जाएगा आदमी अगर आप ऐसे मौके पर हो जो, तसल्ली के बजाय वो क्या समझेगा कि आप उसको ला करके बद्दुआ दे रहे हो जो। एक तो पहले ही उसकी अम्मी का इंतकाल हुआ, उसके ऊपर आप क्या कह रहे हो उसको, उसके बाप दूसरी शादी करके सौतेली माँ को भी ला करके अभी जो है बैठा दे जो, तो गुस्सा कर देगा उसे, तसल्ली की बात नहीं होगी। तो यानी जो अरबी के अल्फाज हैं मैंने आपसे कहा कि वो कोई जरूरी नहीं कि हर मौके पर तसल्ली के लिए काम भी आए, कहीं आ भी सकते हैं और कहीं नहीं भी, किसी चीज के लिए तसल्ली नहीं हो सकती उसमें जो है, वो मामला जो है नहीं हो सकता जो। तो खुलासा ये है कि तसल्ली के लिए और भी बाज अहादीस में बाज रिवायात में अल्लाह के रसूल सल्लम से तसल्ली के दूसरे अल्फाज भी आए हुए हैं। तसल्ली के ये अल्फाज कोई खास लफ्ज मुतायन नहीं है, बल्कि आप अपनी जबान में भी जो भी जबान है, उर्दू है, हिंदी है, बंगला है, या कनाडा है, तमिल है, तेलुगु है, या मलयालम है, जो भी जबान है, अपनी जबान में तसल्ली के जो भी मुनासिब अल्फाज समझते हैं आप वो अल्फाज अदा कर सकते हैं किसी की ताजियत के लिए, तसल्ली देने के लिए, ये जायज है, कोई खास लफ्ज मुतायन नहीं है। अगर किसी के बच्चे का इंतकाल हुआ है तो सब्र के लिए, तलखीन के लिए आप उसे ये भी याद दिला सकते हैं जैसे अल्लाह के रसूल सल्लम ने कहा इन्ना लिल्लाही मा आखद व लहू मा आता, किसी भी मुसीबत, ये तो मरने के बाद ही कोई दर नहीं, किसी भी मुसीबत के वक्त में ये याद, ये तसल्ली के लिए ये जो है याद दिला जा सकते हैं कि इन्ना लिल्लाही मा आखद व लहू मा आता,
वल तस्बिर वल तहतसिब। उर्दू में भी बोल सकते हैं इसको, सामने वाले को उर्दू में ज्यादा समझ में आएगा। इसलिए हमेशा याद रखिए तसल्ली का ये लफ्ज अपनी जबान में कहें जिसमें उसको समझ में आए, क्योंकि मकसद ये यहाँ पर तसल्ली देना है, मकसद कोई विर्द और जिक्र नहीं है। सामने वाले को तसल्ली देना है कि उसको तसल्ली हो जाए, तो जिस जबान में उसको अच्छी तरह समझ में आ सकती है बात उस जबान में दे। अगर और चाहते हैं आप कि नहीं हम वही अल्फाज अदा करेंगे, तो वही अल्फाज अदा करके फिर उर्दू में तसल्ली के लिए या जो भी जबान है उसमें तसल्ली के लिए दो लफ्ज दो जुमले उसको बोल दीजिए जो उसको समझ में आता हो। ये चीज मशरू है शरीयत में, ये चीज मतलूब है, इस पर अजरो सवाब भी मिलेगा, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ अजरो सवाब भी मिलेगा। ये बात थी ताज़ियत के बारे में। ताज़ियत के लिए ये चीज मशरू नहीं है कि बाकायदा उसके लिए बैठा जाए, बाकायदा मजलिस कायम की जाए और बैठा जाए, ऐसा कहीं हदीस से साबित नहीं। ये अलग बात है कि ये रिवाज पाया जाता है, ये रिवाज पाया जाता है कि लोग घरों में तीन दिन तक ताज़ियत के लिए आते हैं और जिनके घर में मैयत होती है उनको कुर्सी जो है लगा करके बैठना पड़ता है लोगों के लिए कि लोग ताज़ियत के लिए आएंगे। ये चीज मशरू नहीं है। हाँ, तीन दिन के अंदर गम है, जब भी आपकी मुलाकात हो गई आप उसे तसल्ली के दो बोल बोल दीजिए। आज के जमाने में मोबाइल सिस्टम भी है, आप कॉल करके भी उसको तसल्ली के ये दो बोल बोल सकते हैं, किसी दूसरी जगह पर है तब भी जो है ये बोल सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जा करके बाकायदा मजलिस हो, जा करके वहाँ मिले और उसके लिए सफ़र करके जाएं, ऐसा कुछ भी ज़रूरी नहीं है। जो है घर में मजलिस लगाना भी कोई ज़रूरी नहीं। मैंने आपसे कहा अगर सामने वाला खुद ही सब्र किए हुए है तो लोगों ने चूंकि ये फ़र्ज कर रखा है कि वो ज़रूरी है कि तीन दिन तक वो घर में रहें, लोग आएंगे मिलने के लिए, तसल्ली के दो लफ्ज़ उनसे बोलेंगे, तो जो आदमी सब्र किए हुए है कभी ताज़ियत के लिए आने वाला शख्स उसके गम में इजाफे का सबब बन जाता है। मशरू क्या है? ताज़ियत है। ये मशरू नहीं है कि उसके लिए हाँ मजीद तकलीफ का आदमी सबब बन जाए ताज़ियत के लिए जाकर के वो बैठा हुआ है, जाए जो है अब तसल्ली के लिए कुछ बोलने गए हैं और खुद रोना शुरू कर दिया। वो पहले से चुपचाप था, इनको रोते हुए देख करके वो रोएगा, ये ताज़ियत हुई या नहीं हुई? ये ताज़ियत नहीं हुई, ये गलत हो जाता है। कहते हैं जो खास तरीके से ख़वातीन जो हमारी बात सुन रही हैं, मैं उनसे ये बात कहूँगा और जो है ये जिक्र करूँगा, क्योंकि ये चीज़ किसी को रोते हुए देख करके रो लेना ये ख़वातीन से ज़्यादा हो जाती है, चीज़ जो है ज़्यादा मसला होता है, तो इसका ज़्यादा ख्याल करना चाहिए। ये अगर नहीं है वो अपना ठीक है, कोई बात नहीं है, आप उनके लिए सब्र की दुआ कीजिए, अजर उनको मिले, अल्लाह ताला उनको अजर दे, उसके लिए दुआ कीजिए, लेकिन खुद रोने की इब्तिदा करके उनके रोने का सबब ना बन जाए। मैं आपको अपने बारे में एक बात बोलता हूँ, ऐसे अल्लाह ताला का फ़ज़्ल व करम है कि इस मौके ऐसी चीज़ें जो है आम तरीके से होती नहीं है। इससे पहले जब हमारे वालदा का इंतकाल जब हुआ था, तो आप लोगों को मालूम है जब मैं यहाँ दस दिन था, उससे पहले मैं बेंगलोर में था, तभी हमारे वालिद साहब का इंतकाल हुआ था जो है। तो उसके बाद जब मैं सफ़र करके घर गया, यानी फ़ौरन तो सफ़र करके नहीं गया था, लेकिन जब छुट्टी में सफ़र करके घर गया तो लोगों का क्या होता है आम तरीके से कि लोग इकट्ठा हो जाएंगे और मैं रोना शुरू करूं तो सब रोना शुरू करेंगे, यानी फिर से उसको दोबारा जो है ताज़ा करेंगे। पहले ही वो काफ़ी वक्त गुजर चुका है उसमें जो है, तो मैं अपनी इसके मुताबिक जो है जा करके घर में पहले कब्रस्तान ही गया, ताकि जो है कब्र की ज़्यारत के लिए जो है और कब्र पर जनाजे की नमाज़ पढ़ने के लिए असल जो है वो कब्रस्तान गया। उसके बाद घर आया, घर में जो है देखा तो सारे रिश्तेदार इकट्ठे हैं पहले से, मैं समझ गया कि किस लिए इकट्ठे हैं। मैंने
ना उसकी किसी को याद दिलाई और ना कोई तस्करा जो है उसका छेड़ा। सब लोग चुपचाप बैठे और उसके बाद चले गए। ना मैंने अपनी आंखों में कोई आंसू और कोई चीज़ जो है दिखाई और ना कोई तस्करा। मैंने कहा वो चीज़ जो है खत्म हो गई। अगर सामने वाला वाकई तकलीफ महसूस कर रहा है तो आप तसल्ली के लिए कह सकते हो। उल्टी क्या होता है, ये आंखों में आंसू भर करके उसको जो है मुखातब करेंगे तो उस जो पहले से सब्र किए हुए वो भी रोना खामखा उसको जो है वो नहीं, फिर से उसकी जो है वो गम जो है उसका ताजा हो जाता है। बाज जगहों पर ये भी देखा मैंने कि ताजियत के लिए जो पहला त्योहार आता है यानी पहली ईद कह लीजिए मरने के बाद, तो उस ईद के दिन उसके घर में इकट्ठा हो जाते हैं, जाते हैं मिलने के लिए वो ताजियत के लिए कि जो है उनके बगैर ये पहली ईद है तो गम महसूस कर रहे। वो पहले से कुछ नहीं आदमी सोचता रहता है, इनके आने की वजह से वो भी सोचने लगता है उसके बाद, उसको भी ये मसला। हालांकि उसकी कोई जरूरत नहीं होती, ये भी गैर मशरू चीज है। ताजियत का ये अंदाज गलत है जो हिंदुस्तान में बाज जगहों पर है। यहाँ है या नहीं मुझे मालूम है, लेकिन बाज जगहों पर हिंदुस्तान में ये चीज पाई जाती है कि लोग ईद के दिन पहली ईद ताजियत के लिए पहुंचते हैं। इसी तरह से बाज जगहों पर ये भी है कि पहली शादी के मौके पर भी लोग मरने वाले को, जिसकी इस वक्त वफात हुई हो और उसके बाद ये शादी हुई है, तो मरने वाले को याद करके रोते हैं उस दिन, वो खुशी के मौके पर कि फला अब हमारे बीच में नहीं है, वो होते तो वो भी इस खुशी में शरीक होते तो रोना शुरू करते हैं, तो थोड़ी देर के लिए सबके सब रोते हैं वहां पर भी। ये भी जो है ताजियत का गलत अंदाज जो मशरू नहीं है, जायज नहीं है। कभी लोग इसलिए भी करते हैं ये कि अगर ऐसा नहीं करेंगे तो लोग क्या कहेंगे। मैंने पहले बताया था आपको कि जो है कभी हिंदुस्तान में बहुत सारे काम लोग इसलिए करते हैं कि लोग क्या कहेंगे, ये कभी नहीं सोचते हैं कि अल्लाह ताला के यहाँ कहेंगे जाएंगे तो हम क्या जवाब देंगे। जो है यहाँ पर जो इसके बारे में लोग बहुत ज्यादा सोचते रहते हैं। तो ये चंद बातें थी जो ताजियत के लिए थी, ताजियत के मसाइल के तौर पर थी। कोई सवाल हो तो आप सवाल कर सकते हैं, वक्त जो है खत्म हो चुका है। कौन से कुर्रा अल-मुज़नी, कुर्रा अल-मुज़नी, हाँ जी हाँ, ताज़ियत का मतलब तसल्ली देना। मैंने कहा भाई कि ये तो बीमारी के वक्त भी दे सकते हैं, मरने के बाद गम ज्यादा होता है इसलिए खास तौर ताज़ियत की बात आती है, लेकिन किसी मुसीबत के वक्त भी दे सकते हैं ताज़ियत। ये मरने के बाद ही खास नहीं है, किसी भी मुसीबत के वक्त में तसल्ली के दो बोल बोले उसके। अच्छा है जी हाँ, ये एक अलग मसला जो है कि ताज़ियत के लिए जाएंगे अगर तो खाने का उनके इंतज़ाम किया जाए, घर वाले अगर इंतज़ाम करते हैं उनके लिए खाने का तो ये सही नहीं है। ताज़ियत के लिए जाने वालों को इसका ख्याल करना चाहिए कि उनके लिए खाने का इंतज़ाम ना किया जाए, इस खास तरीके से ख्याल। बल्कि अगर मैयत के घर वालों के लिए दूसरे लोग खाने का इंतजाम कर देते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन मैयत के घर वाले दूसरों के लिए बाकायदा खाने का इंतजाम कि लोग अभी आएंगे ताजियत के लिए, तो एक गम पर मजीद एक गम का बोझ हुआ कि हम उनके ऊपर लाद देते हैं, जो एक तकलीफ पर मजीद एक बोझ लाद देते हैं जो कि गलत है, जो जायज नहीं है शरीयत में। जी जायज़ है, वैसा कुछ मसला नहीं, मेहमान नवाजी मना नहीं है शरीयत के अंदर जो, लेकिन उसका एहतमाम नहीं होता। कोई एक आदमी आ गया मिलने के लिए, ताज़ियत के तौर पर ही मिलने के लिए आया है, उसके लिए पानी या चाय का इंतज़ाम कर दिया तो कोई मसला नहीं है। बेहतर इसमें भी यही है कि कोई पास पड़ोस के लोग अगर कोई इंतज़ाम कर देते हैं इस तरह का तो और बेहतर है ये उसके लिए। जी हाँ वो गलत है वो, जी
जी हाँ, इसके लिए इंशाल्लाह ये जो है एक दर्स में बात आएगी कि किस अमल से मैयत को फ़ायदा होगा मरने के बाद, जो है अब ये मामला है तो क्या उसकी तरफ से कौन से अमल हैं जो किए जा सकते हैं और कौन से अमल हैं जो नहीं किए जा सकते। जी हाँ जी, इसके बारे में बात आएगी। सही कौल इंशाल्लाह कि ये भी सही नहीं है जो है। जी, और कोई सवाल ना हो तो इजाज़त चाहते हैं आपसे। हाँ, सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।